असल वरम्बर मैं हूं सैयद अब्दुल अब्दुलवाक़ शिराज़ी और आप देख रहे हैं अहुदा गाइडस चैट अजी तिब की दुनिया का एक ऐसा पहला सॉफ्टवेयर जो हुमा के लिए है स्कीमों के लिए है और उनके बहुत सारे मुश्किल कामों को वो आसान भी कर लेगा और तवील कामों को मुख्तर कर देगा और ऐसे काम के जिन पर काफ़ी वक्त लगता है लगता है या काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है वो काम आसानी के साथ हो जाएंगे आजकल शॉर्टकट का दौर है वीडियोस में भी शॉर्ट आ रही हैं हर चीज़ में मसरूफ़ीत का दौर है जो काम जो चीज़ जितने कम से कम वक्त में हो जाए लोग उसको पसंद भी करते हैं और मेरे ख्याल में ये वक़्त की ज़रूरत भी है तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो तिब की दुनिया का और ख़ास तौर पर कानून मुफरत अज़ा के मुताबिक साबर यानी हकीम साबर मुल्तानी रहमत की तिब के मुताबिक सॉफ्टवेयर को तैयार किया गया है कुछ काम उस पर हुआ है ये कौन सा सॉफ्टवेयर है कब आ रहा है कहाँ से मिलेगा आज की वीडियो में मैं इस पर बात करूंगा लेकिन इस बात को समझने से पहले एक और बात करना नहायत ज़रूरी है क्योंकि ए, उसके बगैर आप इस बात को समझ नहीं सकते तो वो पहली बात यह है कि एक दो दिन पहले की बात है मैं फेसबुक पर देख रहा था एक वीडियो मेरे सामने आई और ये वीडियो थी वो जो मशहूर है वो जो प्रैंक करता रहा प्रैंक करता है पी फार पकाओ गिबा इस तरह कुछ है वो ए, तो उसकी वीडियो थी आजकल वो लोगों की इंटरव्यू कर रहा है तो उसके सामने जिसका वो इंटरव्यू कर रहा था वो कोई गुलकार था तो उससे वो इंटरव्यू करते हुए पूछता है कि जी ये राहत अली राहत फ़तेह अली खान जो है ये एक प्रोग्राम के कितने पैसे लेते हैं उसने कहा बस ये कोई अस्सी लाख नबे लाख रुपया लेते हैं नहीं एक प्रोग्राम जो ज़ाहिर है एक दो घंटे का होगा ज्यादा से ज़्यादा तीन घंटे का होगा उसने कहा कि राहत फत अली खान साठ लाख सत्तर लाख अस्सी लाख सत्तर से ऊपर ऊपर उसने कहा वो लेता है और पाकिस्तान में उसका ये रेट है जब अमरीका में जाता है तो वहाँ फिर वो डॉलरों में होता है एक लाख डॉलर तो दो लाख डॉलर तो इस तरह रेट होते फिर तो उसने कहा एक और किसी की कहा पत्नी नाम लिया उसका क्या है। उसने कहा उसका भी स्टैंडर्ड जो है वो राहत फतेह रिहान के बराबर है वो भी सत्तर लाख से काम नहीं लेता और फिर बाकी उसने कहा कि बाकियों के रेट थोड़े से कम है कोई पचास लाख लेता है कोई चालीस लाख लेता है और सबसे कम बलोचिस्तान के जो गुलकार हैं इनके रेट सबसे कम है वो तो जो सबसे कम है उनका रेट क्या है पाँच लाख रुपया एक प्रोग्राम का यानी वो एक प्रोग्राम करते हैं एक घंटे का दो घंटे का पाँच लाख रुपया लेते हैं और फिर उसने इन्हीं जो ये सत्तर लाख लेने वाले हैं इनमें से एक का बताया कि बलोचिस्तान के किसी इलाके में तुरबत या इस तरह का कोई शहर था पसमानदा सा शहर था बलोचिस्तान के ज़ाहिर सारे शहर इस तरह के हैं तो वहाँ पर उसने कहा एक तकरीब थी एक प्रोग्राम था उस प्रोग्राम में इस गुलकार को बुलाया गया और इसके साथ सत्तर लाख रुपये की डील भी होगी कि हम आपको सत्तर लाख रुपया देंगे लेकिन इसने कहा कि जी वहाँ आने के लिए बड़ा जहाज़ आता है तो उन्होंने कहा जी यहाँ तो बड़ा जहाज़ तो नहीं आता एयरपोर्ट यहाँ का छोटा है तो यहाँ पर छोटे वो पंखों वाले जहाज़ आते हैं उसने कहा फिर तो मैं नहीं आ सकता फिर उसने कहा जी वहाँ पर उस शहर में जी उतनी फोर स्टार की फाइव स्टार होटल है तो इंतजामिया ने कहा नहीं जी इस शहर में तो ये फोर फाइव स्टार होटल भी नहीं है उसने कहा फिर तो मैं नहीं आ सकता यानी उसको सत्तर लाख रुपया एक दो घंटे का एक प्रोग्राम का मिल रहा है लेकिन वो सिर्फ इसलिए नहीं आ रहा कि जी वहाँ पर बड़ा जहाज़ नहीं आता और वहाँ पर फोर फाइव स्टार होटल नहीं है ये वाक्य मैंने आपको इसलिए बयान किया ये वाक्य मैंने आपको इसलिए बयान किया कि इस वक्त हमारी कौम पाकिस्तान की कौम और ख़ास तौर पर वो लोग कि जो अशराफिया कहलाते हैं जिनको अल्लाह ताला ने दौलत दी है उनकी तरजीहात क्या हैं एक आलम दीन जो होता है उसको एक मस्जिद बनाने में जिसकी पूरी मस्जिद बनने में सत्तर लाख रुपये खर्च होता है उसको दस दस बीस बीस साल लग जाते हैं मैं ख़ुद भी एक मस्जिद और एक मदरसा बना रहा हूँ उसके टोटल ख़र्चा सत्तर अस्सी लाख रुपये लेकिन तीन साल हो गए अभी आधे से आधे से आधा काम भी नहीं हुआ तो ये जो इनको सत्तर लाख रुपया इन गलूकारों को ये लाख करोड़ रुपया एक दो घंटे का मिलता है ये कोई चंदा करके नहीं मिलता कि दस रुपये वो दे दिए पाँच रुपये वो उसने दिए सौ रुपया बल्कि चंदों से इस तरह के पैसे नहीं इकट्ठे होते बल्कि ये दो चार लोग होते हैं बीस लाख एक दे देता है तीस लाख एक दे देता है या कभी एक ही बंदा होता है ये देता है ऐसे लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं कि जिनकी तरजीहत ये हैं कि वो सत्तर सत्तर और अस्सी अस्सी लाख रुपया ऐसे एक घंटे के प्रोग्राम में हवा में उड़ा देते हैं जिसकी कोई हैसियत ना अल्लाह के नज़दीक है ना दुनिया में उसका कोई फ़ायदा है वक्ती तौर पर थोड़ी सी एंटरटेनमेंट हो जाती है और बस ख़त्म एक दो घंटे के लिए तो मुझे अब ये सारा वाक़ मैंने आप कुछ लिए सुनाया कि ये जो तस्वीर में आपको शख्सियत नज़र आ रही है हकीम तबीब रियाज हुसैन साहब अल्लाह ताला ने हम पर एहसान किया है पाकिस्तान की कौम पर एहसान किया है और ख़ास तौर पर मैं कहूँगा कि हुक्मां पर अल्लाह ताला ने ये एहसान किया है कि एक ऐसी शख्सियत को कि जो मेरे ख्याल में हकीम साबर मुल्तानी रमतल के बाद अल्लाह ताला ने कैसी शख्सियत भेजी है कि जो कानून मुफरत अजा को इंतहाई गहराई के साथ डीपली साइंटिफिक तरीके से और मुदल अंदाज से वो समझा सकता है समझा रहा है और समझाने का उसका अंदाज़ ऐसा है कि एक एक चीज़ को नहाय बारीकी के साथ उसका तस्वीर भी करता है उसका तजिया भी करता है और उसकी साइंस भी बताता है और इतने दलाइल के साथ और सबसे बड़ी बात जी कि नहायत ही आसान फाहम अंदाज में वो समझाने का मलका रखता है और समझा रहा है एक ऐसी शख्सियत अल्लाह हमें दी है लेकिन हमें उसकी कोई कदर नहीं है और फिर सबसे अजीब बात जी कि हकीम तबीब रियाज़ हुसैन साहब कराची में हैं आयशा मंजिल कोई इलाका है आयशा मंजिल के करीब कोई उनका मक्की दारिकमत के नाम से दवाखाना है वहाँ पर वो इस जगह पर क्लासेस भी कराते हैं सिखाते भी हैं और बिल्कुल फ्री में सिखाते हैं इतना बड़ा इलम और इतना वक्त देते हैं कि एक एक क्लास जो है दो दो तीन घंटे की और कई की हफ्ते और महीनों की क्लासें होती हैं बिल्कुल फ्री है। और इन्होंने चूँकि अल्लाह तौर इनको जदीद तालीम से भी आरास्ता किया है और उसके साथ साथ इन्होंने इस कानून मुफ्त अज़ा के अंदर बहुत सारे हकमार से सीख कर बहुत अली दर्जे की महारत हासिल की है और ये नुस्खों का ये महारत नहीं होती कि आपको नुस्खा आता है फला बीमारी के लिए ये नुस्खा फला हर चीज़ की साइंस ये काम क्यों है ऐसा क्या क्यों है असाबी है असाबी का क्या मतलब है उजलाती का क्या मतलब है बुद्धि का क्या मतलब है फिर इनके हर एक के आगे दो दो जो ताल्लक़ हैं उनका क्या मकसद है हर एक की साइंस और बड़े बेहतरीन तरीके से समझाना इन तबीब साहब ने तबीब रियाज हुसैन साहब ने आज से चार पाँच छः साल पहले दो हज़ार सत्रह अठारह में एक सॉफ़्टवेयर बनाने का इरादा किया और उस पर काम शुरू किया उन्होंने और काफ़ी हद तक वो काम उन्होंने किया और एक सॉफ्टवेयर ऐसा तैयार किया कि जिसमें जिसकी ख़ूबी ये है उस सॉफ्टवेयर में आप जड़ी बूटियाँ मुफरजा भी उसके अंदर सारी शामिल है और हमने किसी चीज़ का मिजाज देखना होता है ना तो वो तो हमें मुफरजा मिल जाता है फलां का ये मिजाज है गर्म है खुश्क है फलाएँ फलाएँ जो भी लेकिन इनके सॉफ्टवेयर के अंदर ये कमाल है कि ये नुस्खों का मिजाज भी कैलकुलेट करके बता देता है मतलब आप पाँच बूटियाँ हैं आप डा उसमें एंटर करें कि संड इतने ग्राम फ़लाँची इतने ग्राम सनामक इतने ग्राम और सारी चीज़ें आप पाँच छः ऐड करें वो उन पाँच छः को का जो नुस्खा बनाया है तो उसका मजमू लिहाज से क्या मिजाज बनता है सॉफ्टवेयर को कैलकुलेट करके बताता है और इस सॉफ्टवेयर के अंदर बहुत सारी खूबियाँ हैं इसमें मरीजों का डेटा आप जमा कर सकते हैं इसमें फार्माकोपिया सारा है किसी बीमारी का नुस्खा जो है वो आपने तशीस कर दी तो ये सॉफ्टवेयर आपको बताएगा कि इसके लिए ये इसका इसका इलाज ये है ये मरज मर, मर, का ये दर्जा है इसके लिए फरवा कूकी से ये नुस्खा बनता है बेशुमार के अंदर खूबियाँ और दो हज़ार अठारह से लेकर आज दो हज़ार तेईस हो गई पाँच साल हो गए इस सॉफ्टवेयर पर आस्ता आहस्ता काम जारी है और मेरी उनसे बात हुई कि ये कब रिलीज़ हो रहा है तो मुझे बहुत अफ़सोस हुआ उन्होंने तो कहा इस सॉफ्टवेयर को अभी भी इस पर इसमें कुछ ऐसी अहम चीज़ें बाकी हैं काम की कि उनको किए बगैर ये रिलीज़ नहीं हो सकता और वो काम करवाने के लिए कम से कम आठ दस लाख रुपया चाहिए और अभी मैंने वो पहला वाक्य आप किस लिए सुनाया था कि देखिए हमारी कौम के अशराफिया और पैसे वाले जो लोग हैं उनकी तरजीहत क्या हैं कि वो एक घंटे के प्रोग्राम पर सत्तर लाख रुपया उड़ा देते हैं जिसका कोई फ़ायदा नहीं है और यहाँ पर यह साफ और येलुम बांटने वाला अल्लाह का बंदा मुखलिस उसको सिर्फ छः सात लाख आठ दस लाख रुपये की ज़रूरत है और पाँच साल गुजर गए उसके पास इसका बंदोबस्त नहीं हो सकता और फिर अल्लाह के बंदो देखो कराची में कैसे कैसे लोग अगर मेरी कोई वीडियो देख रहे हैं तो मैं उनसे मुखात हूँ कैसे कैसे लोग कराची में बैठे हुए हैं बड़े बड़े मेमन बड़े बड़े सेठ सरमादार और यह एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो रहती दुनिया तक का कादका जारिया है मेरे ख्याल में जारिया है और सबसे बढ़कर यह कि इसका सबसे बड़ा फायदा मरीजों को हो ना हकीमों के लिए चीज़ है अगर मैं कहता हूँ सारे हकीम ही मिलकर ना पूरे पाकिस्तान में जो मेरी बात सुन रहे हैं वही हज़ार हज़ार पाँच पाँच सौ दो दो हज़ार रुपया देना इतने हकीम हैं कि इसी से आठ दस लाख रुपया पूरा हो जाएगा लेकिन ज़ाहिर ये काम ज़रा मुश्किल है मैं मेरी दरख्वास्त होगी अपने सुनने वालों से आप में से कोई अगर ये हैसियत रखता है इसका बंदोबस्त करें आठ दस लाख रुपये कोई बंदोबस्त हो जाए ताकि ये सॉफ़्टवेयर मुकम्मल हो जाए और फिर ज़ाहिर इसकी ऐप बाद में बनेगी उसके लिए भी अल्लाह तुम्हारी बंदोबस्त कर लगा है पर इससे भी ज़्यादा पैसे लगेंगे क्योंकि आजकल तो सॉफ्टवेयर का जमाना नहीं है आजकल तो ऐप्स का जमाना है सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर के साथ तल्लक रखते हैं वो तो बहुत कम काम रहेगा आजकल तो मोबाइल ज्यादा इस्तेमाल होता है पहले ही सॉफ्टवेयर बन जाए फिर एप बन जाएगी तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि ये इतना ज़बरदस्त किस्म का तिब्बी सॉफ्टवेयर कानून मुफरत अजा का सॉफ्टवियर दुनिया का पहला तबी सॉफ्टवेयर रास्ते में सिर्फ आठ दस लाख रुपए की वजह से रुका हुआ और वजह क्या है कि हमारी कौम की तरजीहत ही कुछ और है हमारे लोगों की तरजीहत ही कुछ और एक एक गवैये पर लाखों रुपये उड़ाने वाले आठ दस लाख रुपया किसी नेकी के काम पर खर्च करने के लिए तैयार नहीं मुझे इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़